नमस्कार। स्वदेशी उपचार में पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानते हैं सर्दी, जुकाम, खांसी के घरेलू उपचार। सर्दी, जुकाम और खांसी के लिए पहला प्रयोग गर्म दूध में 1 से 2 ग्राम पीसी हुई सौंठ मिलाकर अथवा तुलसी के पत्ते का 2 से 10 मिलीलीटर रस एवं अदरक के 2 से 20 मिलीलीटर रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2-3 बार लेने से सर्दी में लाभ होता है। दूसरा प्रयोग है 5 से 10 ग्राम पुराना गुड़ एवं 2 से 10 ग्राम अदरक मिलाकर खाने से अथवा आधी कटोरी दूध में 2 से 10 ग्राम काली मिर्च और 1 से 5 ग्राम हल्दी उबालकर देने से सर्दी में लाभ होता है। तीसरा प्रयोग है शरीर ठंडा होने पर बिना छिलके के भुने चने का पाउडर एवं सौंठ का पाउडर सूखा सूखा घिसने पर शरीर में गर्मी आती है। चौथा प्रयोग है नींबू का रस गर्म पानी में मिलाकर रात को सोते समय पीने से सर्दी मिटती है। अगला प्रयोग है रात के समय नित्य सरसों का तेल या गाय के घी को गुनगुना गर्म करके नाक द्वारा 1-2 बूंद लेने से नजला जुकाम नहीं होता व मस्तिष्क स्वस्थ रहता है। अगला प्रयोग है सर्दी के कारण होता सिर दर्द, छाती का दर्द एवं बेचैनी में सौंठ के पाउडर को पानी में डालकर गर्म करके पीड़ा वाले स्थान पर थोड़ा लेप करें। सौंठ की डली डालकर उबाला गया पानी पिएं। सौंठ का चूर्ण शहद में मिलाकर थोड़ा थोड़ा रोज चाटें। भोजन में मूंग, बाजरी, मेथी एवं लहसुन का प्रयोग करें, इससे भी सर्दी मिटती है। अगला प्रयोग है पुदीने का ताजा रस, कफ सर्दी में लाभप्रद है। खांसी के लिए 3 रत्ती मतलब 375 मिलीग्राम फुलाया हुआ सुहागा शहद के साथ रात्रि में लेने से अथवा मुनक्के एवं मिश्री को मुंह में रखकर चूसने से खांसी में लाभ होता है। अगला प्रयोग है 1 से 2 ग्राम मुलहठी एवं तुलसी का 5 से 10 मिलीलीटर रस मिलाकर शहद के साथ चाटने से अथवा 4-5 लौंग को भूनकर तुलसी के पत्तों के साथ लेने से सभी प्रकार की खांसी में लाभ होता है। अगला प्रयोग है हल्दी के टुकड़े को घी में सेंककर रात्रि को सोते समय मुंह में रखने से कफ, सर्दी और खांसी में फायदा होता है। कष्टदायक खांसी भी कम हो जाती है। साथ साथ हल्दी के धुएं का नस लेने से सर्दी और जुकाम तुरंत मिटते हैं। अगला प्रयोग है अनार की सूखी छाल आधा तोला बारीक कूटकर छानकर उसमें थोड़ा सा कपूर मिलाएं। यह चूर्ण दिन में 2 बार पानी के साथ मिलाकर पीने से भयंकर कष्टदायक खांसी मिटती है। गर्मी की जो खांसी है उसके लिए सौंठ एवं मिश्री का चूर्ण बारंबार मुंह में रखने से गर्मी की खांसी मिटती है। दोस्तों, ऐसे ही स्वास्थ्यप्रद जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।